तो दोस्तों फाइनली यहाँ पे देख सकते हैं मेरा बाबू अब सो गया है और यहाँ पे पूजा जी है। और आज पूजा जी खाना नहीं बनाई है, आज खाना भाई जी बनाए हैं और मम्मी, क्योंकि बाबू का तबीयत ख़राब है तो पूजा जी यहाँ पे रखी है। और बाबू को ना पेट में गैस ज़्यादा हो गया है, पेट में गुड़गुड़ का आवाज़ आता है ना पूजा। जी हाँ और ये तुरंत रोता है ना, जी। बहुत रोता है और ये बहुत रो रहा था। देखिए अभी फिर ये जाग गया, मतलब ये सो नहीं रहा है, बस ऐसे ही ये परेशान है। तो कल हम लोग सीतामढ़ी जाएंगे इलाज के लिए। तो दोस्तों आप लोग थोड़ा सा सब्सक्राइब और सपोर्ट कीजिएगा।